चलते हैं। किशोर जी जल्दी से एक रिएक्शन आपसे। इसमें भी आपको पॉलिटिकल साजिश तो नहीं दिख रही? क्योंकि अनुराग कश्यप सरकार के खिलाफ बोलते थे, पायल घोष ने अनुराग कश्यप पर आरोप लगाया, आपको इसमें भी पॉलिटिक्स और साजिश दिखाई दे रही होगी तिवारी जी? नहीं, देखो मेरे को जल्दी से रखने का बुला के मेरे को लटका के नहीं, देर से रखिए, देर से रखिए। बोलिए भाई, बोलिए। अब मैं बोलूं क्या? एक विशाखा गाइडलाइंस है, हाँ। जो विशाखा वर्सेस स्टेट ऑफ राजस्थान, जिसके अगेंस्ट 2013 में एक कानून बना है महिला उत्पीड़न का। तो उसके लिए कोई पायल घोष पे जो भी अन्याय हुआ है तो वो एप्रोप्रिएट फोरम में जाएंगी। अगर वो महाराष्ट्र में हुआ होगा तो उसको न्याय देंगे। लेकिन अनुराग कश्यप एक प्रतिभा के धनी है और इसलिए संदीप पात्रा धुलाई करने लगे और ये सब टेप बजाने लगे कि वो फेमिनिस्ट का है, लेफ्टिस्ट का है, लिबरल का है। जरा मेरी तरफ से आप इनको नॉटी बोल देना। देखो नुपुर जी, जरा मेरी तरफ से आप नॉटी बोल दो इनको। मैं नॉटी बोलता हूँ, आप नॉटी बोलते हैं तो खुश होते हैं। आप जरा नॉटी बोल दो। क्यूटी तिवारी, मेरी तरफ से आप ही बोल दिया करना, क्योंकि आप बोलते हैं नॉटी तिवारी तो ये मुस्कुराते हैं, मैं नॉटी बोलता हूँ तो तलवार निकल के आ जाते हैं। देखिए, हाँ अरे नहीं, ठीक है। संबित पात्रा आप 5 बार बोलते हैं, आप नॉटी बोलते हैं तो पूरा खुश हो जाते हैं। मैं एक बार बोलती हूँ, वो वीडियो वायरल हो जाता है। तिवारी जी, तिवारी जी, ये क्यों आएगी? तिवारी जी, मैं आपका बहुत आदर करती हूँ। पायल घोष मेरे पास आ जाए तो मैं न्याय दे दूंगा। आप तो बड़े जहां पना है, पार्टी सरकार अभी सत्ता में है, ये बड़े जहां पना है, नॉटी जहां पना, इनके पास पायल घोष आ जाए तो ये एकदम न्याय दे देंगे। नहीं, ये आप क्या बोला? अभी आपने क्या बोला? आपने बोला कि पायल घोष मेरे पास आ जाए तो मैं न्याय दे दूंगा। सारी हीरोइंस को एक सेकंड, जहां पना है आप न्याय दे देंगे। एक सेकंड तिवारी जी, आप सुनिए, मुझे बताइए।